अस्सलाम वालेकुम जी। ये बिल्ड आई हमारे पास है, इसका मतलब जी इसके इंजन से नॉइस आती है गाड़ी की टाइम स्कैनर गाड़ी की आवाज़ है, पिस्टन गाड़ी की आवाज़ कर रहे हैं। अच्छी तरह थोड़ा सा देते ना, नीचे से पिस्टन की आवाज़ आती है। गाड़ी के टावर की बात करते हैं, इसका करेंगे जी इंजन मुकम्मल ओवरऑल गाड़ी का, पिस्टन वगैरह गाड़ी के नहीं डालेंगे। टाइम स्कैन गाड़ी की चेंज करेंगे, इंजन का साउंड चेक कर लिया, टावर वगैरह गाड़ी के करवाएंगे। इंशाल्लाह कमर ओवरऑल करके गाड़ी का आपको रिजल्ट चेक करवाएंगे, आपको साउंड चेक करवाएंगे गाड़ी का। अगर आप भी अपनी गाड़ी का काम करवाना चाहते हैं तो हमें रब्ता करें। हमारी लोकेशन कैसर ऑटो गराज, फैसलाबाद। रब्ता 03047921 698। अल्लाह हाफिज़।